ये रास्ते अक्सर हो जाने वाली कुछ समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ रहे ट्रेन नंबर 13553 from आसनसोल to वाराणसी has arrived on platform number 5. यात्रीगण कृपया गाड़ी संख्या 8398 from New Delhi to Gaya via Howarh-Dehradun has arrived on platform number 3. यात्रीगण कृपया गाड़ी संख्या 1239 न्यू दिल्ली से चलकर कुदरा के रास्ते गया हो जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 3 पर 9 from हावड़ा to देहरादून वाया वाराणसी सुल्तानपुर लखनऊ मुरादाबाद has arrived on platform number 4. यात्रीगण कृपया गाड़ी संख्या 1236 हावड़ा से चलकर वाराणसी सुल्तानपुर लखनऊ